Hey everyone, I'm Akash and you're watching Arise Fries vlog number 2. Let's get started. So guys, it's 6 PM and मैं कुछ 5:30 के आसपास उठा। एक्चुअल मैं सुबह 5 बजे सोया था। आज नहीं, रोज़ की बात है। हम रोज़ सुबह 5 बजे सोते हैं, तो मैं आज मैं दिन भर सोता रहा। बट 3 बजे मेरे फ्रेंड ने मुझे उठाया और शायद उसे कहीं जाना था, तो उसने कहा आकाश गेट लॉक कर दे। मैंने गेट लॉक किया, मैं फिर आके सो गया। यहाँ पे कुछ भी ऑर्गेनाइज नहीं हो पा रहा, कुछ भी प्रोडक्टिव नहीं हो पा रहा यार। मैं बहुत सारे प्लान्स लिटरली बना के आया था कि यहाँ पे मैं डाइट फॉलो करूँगा, मैं जिमिंग करूँगा, कुछ भी नहीं हो रहा। और मैं बता रहा ना, यहाँ पे दिल्ली में सुबह के 6 हो, शाम के 6 बजे हो, 7 बजे हो, 8 बजे हो, यहाँ पे बिल्कुल भी अंधेरा नहीं होता। यहाँ पे रोशनी दिन भर रहती है। और मैं मुझे दिल्ली आए ऑलमोस्ट 1 महीने हो गए हैं, 1 महीने पे ज़्यादा हो गया। मैं 22 जून को आया था और हम लोग का रूम 3 बार चेंज कर लिया। क्यों? क्योंकि जो फर्स्ट रूम था वो हटाओ, जो सेकंड रूम था जहाँ पे मैंने अपना व्लॉग नंबर 1 शूट किया था, लिविंग द ड्रीम, अगर आप लोगों ने देखा नहीं तो जाके देखो, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया। वो रूम हम लोग को छोड़ना पड़ा और हम लोग तीसरे रूम में आ गए। तो वहाँ पे हम लोग को बहुत लंबा, बहुत ही तगड़ा खर्चा पड़ गया। वो क्यों हुआ मैं आप लोगों को बताता हूँ, बट उससे पहले कम से कम मैं फेस वॉश कर लेता। मुझे बहुत ही अजीब लग रहा, गर्मी लग रही। ये अच्छी बात है कि रूम पे अभी कोई नहीं है, सब बाहर गए हुए हैं। एक तो घर गया, एक हरिद्वार गया और एक कॉलेज। बेसिन का टैप किसी ने ऑन रख के छोड़ दिया, चूतिया से इनका कौन है। थोड़ी राहत मिली, बट एज यूजुअल ब्रेकफास्ट तो कभी हो ही नहीं पाता। सुबह मुझे कितना ज़माना हो गया सुबह ब्रेकफास्ट किए। तो मैं क्या बता रहा था, हम लोग ये रूम इसीलिए आए बिकॉज जो मैं आप लोग को स्टार्टिंग से पूरा डिटेलिंग में बताता। तो वन ऑफ सडन डे हम लोग बैठे थे, हम लोग का एक बंदा कॉलेज गया हुआ था और हम लोग 3 लोग रूम पे बैठे थे। मैं अपना लैपटॉप पे जो करता रहा, तो काम कर रहा था, बाकी 2 लोग गेम खेल रहे थे। तो अचानक से हुआ क्या, अचानक से मैं नीचे बैठा हुआ था, वो उन दोनों बेड पे थे। तो अचानक से धीरे से पानी आया। मैं सोचा कि हो सकता है प्यूरीफायर का पानी गिर रहा होगा, तो मैं बैठा था। उसके बाद जस्ट मैं अपना काम ही कर रहा था। उसके बाद धीरे से जस्ट 10 मिनट हुए, 10 मिनट में जो पानी आया है ना यार, ये सिर्फ उस बारिश के कारण है। जो मैं विश कर रहा था ना कि यार दिल्ली में बारिश नहीं हो रही, दिल्ली में बारिश नहीं हो रही, ये सब उसी का नतीजा है। जैसी ही बारिश हुई, हमारी ज़िंदगी रोड पे आ गई। हम लिटरली रोड पे आ गए, क्योंकि पानी जो भरा है ना 10 मिनट में रूम पे कमर के लेवल तक। हम लोग बिस्तर में खड़े हो गए और हम लोग सोच रहे कि ये हो क्या रहा है। हम लोग को यार बिलीव ही नहीं हो रहा था कि रूम पे यार कमर के लेवल तक पानी आ गया। और हम लोग हंस रहे, ये नहीं कि हम लोग अपना सामान उठाए, हम लोग के सबके सामान खराब हो गए, सबके गद्दे गए, बैग्स, कपड़े, सबके सब खराब हो गए। बस ये अच्छा है कि मेरा कुछ ख़राब नहीं हुआ, ये बहुत अच्छी बात है। और बाकी तो सबके जितने कपड़े थे सब भीग गए, गद्दे गए, तकिए गए, जो किचन में जो सामान पड़ा हुआ था वो गया, और साथ ही साथ हम लोग जो राशन का सामान खरीदा था वो भी डूब गया। तो ये बहुत ही बड़ा बर्डन पड़ गया सबके ऊपर। उसके बाद हंस तो रहे थे, क्योंकि कुछ देर बाद सबको टेंशन आई कि अब करें क्या, क्योंकि इस महीने के जो रेंट के पैसे हमारे आए थे घर से, हम लोग ने सब रूम पे लगा दिया। और जो ये फर्स्ट महीने की जो शिफ्टिंग होती है ये काफ़ी महंगी होती है। तो यहाँ पे शिफ्ट करने के बाद जितने हम लोग के सेविंग्स थे सब चले गए। उसके बाद अब बात है कि हम रूम कैसे करें। जो हम लोग के ओनर को बुलाया, ओनर ने बताया कि रोज़ पानी भरता है। तो अपन बोले भाई ये क्या है, ये बात तो हम लोग को पहले बता देता तो हम लोग ये रूम लेते ही नहीं। अब चलो वहाँ तो हो गई गलती, तो हम लोग ने उससे 1 महीने के पैसे लिए। तो हम लोग को कुछ 12,000 के आसपास वापस मिले। हमने 24,000 डिपॉजिट किया था, तो 12,000 हम लोग को वापस मिले। अब अगला गोल था कि हम लोग को रूम शिफ्ट करना है। तो हम लोग को घर के पास ही रूम मिला एक, जो कि 3rd फ्लोर में था। और ये कि दिमाग हम लोग को कुछ देर बाद आया कि हम लोग को ग्राउंड फ्लोर में दिल्ली में रूम मत लेना। मैं इंडिया से बता रहा कि अगर कोई भी रूम लेता तो बारिश के टाइम ग्राउंड फ्लोर इज़ बेकार। तो हम लोग को अकल आई और हम लोगों ने अपना रूम 3rd फ्लोर पे लिया, जो कि मैं दिखा रहा हूँ। सो यहाँ पे हम लोग ने अपना नेक्स्ट रूम लिया हुआ है, जो कि यहाँ से 3rd फ्लोर के नीचे पे है। तो ये काफ़ी अच्छा है, कम से कम एटलीस्ट यहाँ तो बारिश नहीं होती। रूम जैसा भी है
यहाँ पे फ़ोटो शूट के लिए बहुत अच्छी जगह है। और जैसे कि देख रहे हैं, बता रहा हूँ ना, जो दिल्ली का मानसून वेदर बहुत बेकार है, लिटरली बेकार है। सो रूम पे तो कोई है नहीं, देखते हैं क्या कर सकते हैं। अभी कुछ खाने का भी नहीं है क्योंकि राशन के सामान के पैसे भी तो ख़त्म हो गए ऑलरेडी। देखते हैं कुछ जुगाड़ लगाते हैं। और रूम इतना गंदा पड़ा हुआ है ना, मैं आप लोगों को दिखा रहा कि लड़कों के रूम एक्चुअल में कैसे होते हैं। ये बेड हो गया, ये प्यूरीफायर हो गया, ये स्पीकर हो गए, लड़कों के मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्टी थिंग। ये हम लोग के लैपटॉप और सबके कपड़े इधर उधर फेंकाए हैं। ये मेरा बैग, ये किचन जो कि एज यूजुअल गंदा है। वॉशरूम अच्छा है, ये रहा वॉशरूम। वॉशरूम में एक चीज़ हम लोग को पसंद है कि यहाँ पे मिरर है, ये चीज़ अच्छा है। बाकी सब सो गाइस देखते हैं। फिलहाल तो मैं जा रहा नहाने के बाद अगर कुछ प्लान्स होते हैं तो वेदर कैच अप। तब तक के लिए सी यू सून। हाय फ्रेंड्स, वी जस्ट कंप्लीटेड मेकिंग अवर डिनर और मेरे 3 रूममेट में से एक वापस आ गए, 2-1 हफ्ते से पहले नहीं आने वाले। मीट में आए अंकुश। सो अंकुश और मैं साथ में आए थे दिल्ली, बट कुछ पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से अंकुश वापस आया नेक्स्ट मंथ। तो विल मिस यू बहुत ज़्यादा। एंड गेस व्हाट वी मेड टुडे यार, एग फ्राई। और हम लोग वीकेंड्स में हमेशा 2 से 4 दिन ये बना ही लेते हैं क्योंकि ये बहुत ही ईजी, बहुत ही लेस रिलायबल चीज़ है। एंड माई पेरेंट्स विल प्राउड ऑफ मी कि मैं खाना बनाना सीख गया। सो गुड मॉर्निंग माई लवली पीपल, टुडे इज़ वेदर इज़ वेरी गुड। और बारिश तो हो नहीं रही है बट ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है, गर्मी बहुत लग रही। और काफ़ी टाइम बाद मुझे बहुत ही चैन की नींद आई। कल रात में बहुत अच्छे से सोया और आज जल्दी उठ भी गया और इसकी ज़रूरत भी थी बॉडी को, सीरियसली में। और मैं एक चीज़ बताना भूल गया कि जिस दिन बारिश हुई थी उस दिन सामान तो गए, बैग तो गए, लैपटॉप्स तो गए, लैपटॉप्स बच गए, बट फ़ोन ख़राब हो गया। मेरे फ़ोन का टच ख़राब हो गया और ये लिटरली ज़िंदगी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है भाई कि फ़ोन ख़राब होना। अब सोचो मैं अपनी ज़िंदगी कैसे बिताऊँगा। मेरे फ़ोन का टच ख़राब हो गया। चलो वो तो छोड़ो, एक दिक्कत और मैं बता रहा, फ़ोन तो ख़राब हुआ, चलो कोई बात नहीं, इंटरनेट नहीं है, सोशल मीडिया से कुछ दिन तक दूर। कल रात लैपटॉप भी गया। मुझे पता नहीं ये सब हो क्यों रहा है, कौन बद्दुआ दे रहा है साला भर या जो भी है ना, बहुत बुरा हो रहा है मेरे साथ। मैं अब काउंट नहीं कर सकता कि कितनी सारी बुरी चीज़ें मेरे साथ हो रही है, बट फिर भी नेवर रिग्रेट, ऑलवेज लेसन लर्नड। और मैं हमेशा ये बात लेके चलता हूँ। बट फिर भी यार बहुत ही ज़रूरत पड़ रही है। अब मेरे पास 2 ऑप्शन है, या तो मैं नया फ़ोन ख़रीदूँ या तो मैं इसे रिपेयर करके चलाऊँ। बट नया फ़ोन अभी ले नहीं सकता क्योंकि घर से ऑलरेडी यहाँ पे आया हूँ, ऊपर से इतने खर्चे हुए, ऊपर से मैं और घर पे बर्डन नहीं देना चाहता। बट ज़रूरत है फ़ोन की, तो मैं सोच रहा कि रिपेयर कर लूँगा। यहाँ पे तो पास में बहुत ही सस्ते शॉप्स है जहाँ पे फ़ोन बहुत ही कम और बहुत ही चीप प्राइस में रिपेयर हो जाते हैं। तो सोच रहा हूँ कि जैसे ही न्यू मंथ आएगा मैं रिपेयर करा लूँगा फ़ोन, तो कुछ टाइम तक मैनेज हो जाएगा। और मैं दिखा रहा कि एक्चुअली में मेरे फ़ोन को हुआ क्या। तो ये रहा मेरा सड़ा सा फ़ोन, और जैसे कि देख रहे हो ट्रू कॉलर फ़ोन आया हुआ है और मेरा कुछ टच काम नहीं कर रहा, ख़त्म। लैपटॉप की हालत भी दिखाऊंगा। बट मेरे को लगता है ना ये जो भी हो रहा है ना सब उस चार्ली गेम के कारण हो रहा है, क्योंकि अपन बहुत हॉरर गेम खेलते हैं, बहुत मजाक में लेते हैं और यू कैन नेवर एंटर सीन्स विदाउट सेइंग गुड बाय। और हम लोग ने लास्ट टाइम चार्ली खेला था विदाउट गुड बाय बोले। मुझे तो लग रहा है कोई डीमन आ गया घर पे, भगाना पड़ेगा सीन। इज एनीवन हियर? ईदर एन स्पिरिट हियर हु वांट्स टू कम्युनिकेट विद अस? नो वन। लो, भूतों ने भी इग्नोर कर दिया। पर जो भी हो सकता है, भूत हो ही ना हो सकता है, हमारी मोटी किस्मत हो। पर जैसा भी है, जिंदगी हमें कितनी भी नीचे गिरा ले, हम तो ऑलरेडी गिरे हुए हैं। हार नहीं मानने। हो तो ये था मेरा टेंशन कम करने का तरीका। मैं कभी भी डिप्रेस्ड होता हूँ, कभी भी मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन होती है तो मैं ऐसे एक्टिंग करता हूँ, बिकॉज आई लव एक्टिंग। और मैं यहाँ इसीलिए आया हूँ, मेरी एक्टिंग क्लासेस है यहाँ पे। सो काफ़ी राहत मिलती है। और जैसा भी चल रहा है, दिन ख़राब है तो क्या हुआ यार, थिंग्स विल गेट बेटर, लाइफ इज़न्ट फेयर।
किसी के साथ भी ज़िंदगी इंसाफ नहीं करती तो मेरे साथ क्या करेगी। और मुझे पता है इससे भी ज़्यादा बुरे दिन देखने बचे हैं, ये तो कुछ भी नहीं, ये तो बेसिक्स है। एंड समवन आज में कि दिल्ली में रहने और खाने का खर्चा क्या है, तो उसका वीडियो आई विल अपलोड ऑन नेक्स्ट वीक। तो उसके लिए रेडी रहना। मैं पूरे एकोमोडेशन, ट्रांसपोर्टेशन, स्टेज, पीजी सबके बताने वालों जो मुझे प्रॉब्लम हुई। होप आप लोग को मत, तो अगर आप लोग कहीं शिफ्ट करते हैं तो उसका वीडियो मैं नेक्स्ट फ्राइडे अपलोड करूँगा। फ्राइडे नहीं, मैं प्रॉमिस नहीं करने वाला, अपनी ऑडियंस से झूठ नहीं बोलूँगा, क्योंकि ये अभी काम बहुत स्लो चल रहा है, बहुत प्रोडक्टिव नहीं है। तो हो सके नेक्स्ट वीक मैं डाल दूँ वीडियो, तो आप लोग कनेक्टेड रहे। अगर मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं कर रहे हो तो जाके फॉलो करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। सो गाइज मैंने डिसाइड कर लिया मैं फ़ोन रिपेयर कराऊंगा, और रिपेयर करने के लिए हम लोग जाएंगे करोल बाग, क्योंकि वहाँ फ़ोन बहुत कम रेट्स में बन जाएंगे, अप्रॉक्स 1000 के तो अंदर हो ही जाएगा। और यार ये बैकग्राउंड ना मुझे किसी की याद दिलाता है। जो मेरे फर्स्ट और सेकंड वीडियो थे ना, मैंने ऐसे ही बैकग्राउंड पे शूट किया था मेरे घर के पीछे बागीचे में बैठ के, क्योंकि मेरे पास अच्छा बैकग्राउंड नहीं है, पर चल जाता है यार। और जो नहीं सेकंड वीडियो नहीं फर्स्ट वीडियो, सेकंड नहीं फर्स्ट वीडियो ऐसा था, सेकंड वीडियो में तो मैंने पीछे वो कुछ गाड़ी कर दिया था ना। चलते हैं। तो गाइस मैं करोल बाग जाने तो वाला था, बट चांदनी चौक में और सस्ते में फ़ोन रिपेयर हो रहा था। मैं चांदनी चौक आ गया, और इतनी गर्मी है ना यार, यार सीरियसली। ये न्यू दिल्ली का रेलवे स्टेशन, और सीरियसली काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बड़ा है। अगर कंपेयर करूँ मैं मुंबई के सीएसटी से, तो मुझे दिल्ली का रेलवे स्टेशन ज़्यादा अच्छा लगा, बड़े होने के कारण नहीं, क्योंकि ये साफ़ सुथरा है। तो आई एम होम एंड फाइनली मेरा फ़ोन भी रिपेयर हो गया। जो सुकून मिला ना दिल को, सीरियसली बता रहा, अब मेरे को लग रहा है मेरी ज़िंदगी में थोड़ी बहुत खुशियाँ बची हुई है। नहीं तो मैं सोचता कि भाई अपना ज़िंदगी तो बड़ा झंड है, जो भी है व्हाटएवर। और एक और अच्छी बात, मैं 12 को घर जा रहा, आने का कब फिक्स कुछ पता नहीं है, बट आई होप जल्दी आना हूँ। एंड मेरे रूममेट भी रूम पे नहीं है, प्लस पॉइंट, बट माइनस पॉइंट है यार, खाना खुद बनाना पड़ेगा, सबसे दुखीला काम। कोई बात नहीं, इतना झेला है तो ये भी झेल लेंगे, लेट्स गो। सॉरी गाइस, आज हम लोग खाना नहीं बना रहे। मैं सोचा रूम वाले नहीं है तो ये माइनस पॉइंट है, बट एडवांटेज ले रहा हूँ, मैं खाना ले आया। और यार ये यहाँ की सीढ़ियाँ चढ़ के ना जो हालत ख़राब होती है ना, ओह माय गॉड। खाते तो गए सब्जी के दो अल्टरनेटिव्स थे, या तो मैं छोले खाऊं या तो मैं राजमा। तो गैस मैंने क्या सेलेक्ट किया, राजमा, क्योंकि छोले मैं खाता नहीं हूँ, क्योंकि इतना मसालेदार मुझसे वो नहीं पाता। और राइस की जगह मैंने रोटियाँ करा दी, क्योंकि यार राइस तो रोज़ ही खा रहे हैं, और मेरे पास 10 रोटियाँ खाने के लिए आज तो। सो गाइस मैं लैपटॉप की बात बता रहा था कि वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है। एक्चुअली हुआ क्या था, ये जो कर्सर है ना, ये अचानक से गायब हो गया। तो मैं ऐसे मोस्टली केसेस में क्या करता हूँ, मैं लैपटॉप की बैटरी निकाल देता हूँ, उसे 15-20 मिनट तक कम से कम खोल के रखता हूँ, तो उसे ठीक हो जाता है। बट जैसे मैं ऐसे किया, उसके बाद मैंने ऑन करने की कोशिश की, उसके बाद अचानक से नहीं पता पीसी रीसेट करने के लिए बोला गया। उसके बाद मैंने पीसी रीसेट कर दिया, काफ़ी रिकवर करने की कोशिश की, पर हुआ नहीं, और जिसके कारण ये सब जो एप्लीकेशंस है ये सब गायब हो गए। जितने एप्लीकेशन सब गए,
और साथ ही साथ चलो ये गए तो गए, ये सब मैं डाउनलोड कर सकता हूँ या फिर इसके सेटअप्स पड़े हुए हैं, मेरे पास एंटीवायरस था वो भी गया। ये तो चलो अच्छी बात है कि जो फाइल्स वगैरह थे मेरे पास, जो फ़ोटोज़ थी और जो व्लॉग्स वगैरह पड़े थे एडिट करने के लिए, वो सब रिकवर हो गए, तो वो सब ज़्यादा कोई बड़ा इशू नहीं था। बाकी सब ठीक है, फ़िलहाल मैं मूवी देख सकता हूँ और इससे बेटर और क्या होगा। अब एक अकेला तन्हा नल्ला इंसान करेगा क्या, या तो मूवीज़ देखेगा या तो गर्लफ्रेंड से बात। सो गर्लफ्रेंड तो है नहीं, एक काम करते हैं अपन गर्लफ्रेंड वाला पार्ट स्किप करके मूवीज़ पे आते हैं। सो ये कुछ मूवीज़ है और इसमें मोस्टली हॉरर, फैंटेसी और इंस्पिरेशन ही मूवीज़ है, रोमांटिक कम होगी। एक हाफ गर्लफ्रेंड है और इंस्पिरेशन के लिए ये जवानी है दीवानी, ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा, सीक्रेट सुपरस्टार। और रोमांटिक मूवीज़ देखना तो मैंने बंद कर दिया, नहीं तो हमेशा मेरे पीसी में ट्वाइलाइट तो रहता ही था, बट ट्वाइलाइट मैंने देखना बंद कर दिया। आप लोग समझ सकते हैं क्यों, मैं को बताने की ज़रूरत नहीं है। सो लेट्स सेलेक्ट कि आज मैं क्या देखूं। इंसीडियस। ओह माय गॉड, अब से मैं कभी हॉरर मूवीज अकेले बिल्कुल भी नहीं देखूंगा और घर से बाहर तो बिल्कुल भी नहीं। यार डर लगता है यार, एकदम हार्ट अटैक टाइप का सच में। सो गाइज आई एम गोना एंड दिस व्लॉग हियर, एंड अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो प्लीज डोंट फॉरगेट टू गिव अ थम्स अप एंड ऑल्सो डू कमेंट शेयर एंड कनेक्टेड रहना तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर दो। तब तक के लिए गुड बाय।